जब भी हम मंदिर जाते हैं सबसे पहले घंटी बजाते हैं। पर क्यों? शास्त्र कहते हैं कि इसकी ध्वनि नकारात्मक ऊर्जा को दूर करती है और देवी देवताओं को प्रसन्न करती है। विज्ञान कहता है कि घंटी की ध्वनि 7 सेकंड तक गूंजती है, जिससे मस्तिष्क की सभी इंद्रियां जागृत हो जाती हैं। यही कारण है कि मंदिरों में घंटी सिर्फ परंपरा नहीं, बल्कि एक रहस्यमयी विज्ञान है। अब आप जानते हैं। अगली बार मंदिर जाएं, घंटी बजाएं और इस वीडियो को शेयर करें। वीडियो को लाइक करें। ऐसी ही रोचक जानकारी के लिए हमें फॉलो करें।